अभी अपना देख सकते हैं माशाल्लाह ये मुर्ग देखो खाने कैसे ठहरे हुआ है। इसको रख देंगे। बाजरा और जैसो मिक्स वाला आटा है देखो ये। नहीं खुद मुर्गी भी जैसो खुड़क हो गई। इन्हें थोड़ा खाली बंद में इसको छोड़ेंगे, या तो खाने नहीं थी इसको ने। पहली बार डाला मैं इसको आटा मिक्स वाला। डेली जैसे उसको बाजरा और जैसो गेहूँ डालता हूँ मैं। ये मौसम में क्या जितना हो सके उतना मुर्गियों को बाजरा डालना, तो मुर्गियाँ क्या गर्म रहते। बाजरा नहीं खा के आटा खा रहे थे वही नहीं भी। तो इंशाल्लाह और दो पट्टे अपने पास हो सका तो मैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में बताता हूँ भी। बहुत जल्दी जल्दी खाती है मुर्ग को खाने से नहीं आती।